let me first recall and recapitulate my lecture, which I was deliberating in my previous class. We began discussing about the evolution of public administration as a discipline. And while we started discussing this, I told you that Robert P. Golombuski, Nicholas Henry, and few other scholars, they have given their own interpretation, understanding, and analysis of public administration so far its evolution is concerned. But today, all these stages of evolution are not considered to be acceptable, realistic, and pragmatic. Because there are many developments that have taken place. Since these stages of evolution, as suggested by Nicholas Henry, Robert E. Golombuski, and other scholars. Not only this, there are many interpretation flaws in it. Their analysis is fraught with overlapping, misrepresentation, and not correct presentation of the evolution of discipline. For example, Nicholas Henry says that there are five paradigms of evolution of public administration. These five paradigms, in which the first paradigm is politico-administrative dichotomy from 1890 to 1926. Second paradigm, principles of administration from 1927 to 1937. Third paradigm, public administration as political science, 1950 to 1970. And the last paradigm, public administration as public administration, 1970 onwards. And in the meanwhile, there is one more paradigm, four, that is public administration as administrative science, 1956 to 1970. So you can see here clearly that there is an overlapping of period, 1927 to 1937. Then there is a gap of about 13 years, and from 1950 to 1970, this is the third paradigm. And then in the fourth paradigm, there is an overlapping when public administration as administrative science, 1956 to 1970. So 1956 to 70 and 1950 to 1970, both period overlap with each other. And public administration as public administration from 1970 onwards. What happened after 1990, after 2010, and after 2020? So there are many flaws in this explanation of evolution. Robert P. Golombuski, he has described the evolution of public administration into four phases. Their first phase is analytic political administration. Analytic political administration. The second phase is concrete political administration. The third phase is a science of management. And fourth phase is public policy approach. This is also not very clear interpretation of its evolution. It is very vague, generic, and opaque. The other scholars who have given five stages of development, the first stage as 1887 to 1926, second stage 1927 to 1937, third stage 1938 to 1947, fourth stage is 1948 to 1970, and fifth stage 1971 onwards. So chronologically, there is no overlapping of sequence. But after 1971, there have been sea change in the discipline of public administration, which has not been covered by these five stages. So the most appropriate classification of the evolution of public administration was that explanation which I had given to you in my previous lecture, that evolution of public administration in pre-COVID era, then post-COVID era, then in pre-COVID era, there are seven stages of development, and in the post-COVID era, that we discussed that day. तो हम देख सकते हैं कि लोक प्रशासन के उद्विकास के विषय में
बहुत सारी बातें कही गई एक विषय के रूप में, लोक प्रशासन कैसे बना। एक अध्ययन के, अनुसंधान के विषय के रूप में लोक प्रशासन की पढ़ाई की शुरुआत कब से हुई और कितने चरणों से आज गुजरकर लोक प्रशासन कहां पहुंच चुका है। मैंने आपको उस दिन भी यह बताया था कि इसके बारे में कई विचार सामने देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक निकोलस हेनरी का विचार, दूसरा रॉबर्ट टी गोलंबियुस्की का विचार है, तीसरा कई सारे लोक प्रशासन के जानकारों ने मिलकर के अलग से कुछ बताया। क्या बताया? निकोलस हेनरी कह रहे हैं कि लोक प्रशासन का विकास पांच पैराडाइम्स या पांच आयामों में हुआ है, पांच पैराडाइम्स या पांच आयामों में हुआ है। पहला, राजनीतिक प्रशासन विभाजन का आयाम। दूसरा, प्रशासन के सिद्धांत का आयाम। तीसरा, राजनीति शास्त्र के रूप में लोक प्रशासन। चौथा, प्रशासनिक विज्ञान के रूप में लोक प्रशासन। और पांचवा और अंतिम आयाम है लोक प्रशासन के रूप में लोक प्रशासन। लेकिन निकोलस हेनरी के इस उद्विकास की व्याख्या ने बहुत सारे समस्याओं को जन्म दे दिया। उनकी यह व्याख्या सही नहीं है, क्योंकि इसमें एक तो सिर्फ पांच आयाम में जो बताने की कोशिश की गई उसमें कई जगह पर अंतराल मिलता है, गैप मिलता है। दो अवधि के बीच में क्या हुआ? जैसे कि पहले आयाम के बाद जो 1890 से 1926 तक चला, दूसरा आयाम या पैराडाइम जो 1927 से 37 तक चला, उसमें प्रशासन के सिद्धांत बने। और तीसरा पैराडाइम, तीसरा आयाम, ये शुरू हो रहा है 1950 से 70, तो ये लगभग 13 साल क्या हुआ? क्या लोक प्रशासन अवरुद्ध हो गया, रुक गया, कोई विकास नहीं हुआ या कुछ और परिवर्तन हुआ? ये जो आपने समय का अंतराल कर दिया, गैप, वो क्यों किया? फिर जो तीसरा आयाम है और चौथा आयाम पैराडाइम, इन में आप देखिए 1950 से 70 ये तीसरा आयाम पैराडाइम है, जिसमें वो कह रहे हैं निकोलस हेनरी, राजनीति शास्त्र के रूप में लोक प्रशासन का विकास हुआ। लोक प्रशासन का विकास कैसे हुआ? राजनीतिक शास्त्र, पॉलिटिकल साइंस के रूप में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन डेवलप हुआ। कब हुआ? 1950 से 1970 के बीच में हुआ। और फिर कह रहे हैं कि चौथा आयाम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एज एडमिनिस्ट्रेटिव साइंस, प्रशासनिक विज्ञान के रूप में भी लोक प्रशासन का विकास हुआ, और उसका भी समय कमोबेश यही है जिसमें 1950 से शुरू कर 1956 से कर रहे हैं। तो 1956 से अगर मान लें तो लगभग 14 साल दोनों के पीरियड एक दूसरे से ओवरलैप कर रहे हैं। तो अगर पॉलिटिकल साइंस के रूप में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन डेवलप हो रहा है तो उसी पीरियड में एडमिनिस्ट्रेटिव साइंस के रूप में कैसे डेवलप हो सकता है? फिर पांचवा पैराडाइम वो कहते हैं कि लोक प्रशासन के रूप में लोक प्रशासन का विकास हो रहा था। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज इवॉल्विंग एज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन 1970 ऑनवर्ड्स, 1970 के बाद, 1970 के बाद तो इतना समय बीत गया, 80 का दशक, 90 का दशक, 2000 का दशक, यानी 1970 के बाद आज 2022 में अगर हम बात करें तो 52 साल बीत गए, 52 लॉन्ग ईयर्स। इन 52 साल में सारी दुनिया में लोक प्रशासन कितना बदल गया। अब देखिए, अगर आज आप वर्ल्ड मैप खोलकर देखेंगे तो 1950 का जो वर्ल्ड मैप है विश्व का मानचित्र और 2022 का जो वर्ल्ड मैप है उसमें आपको बहुत अंतर दिखाई देगा।
1950 के वर्ल्ड मैप में ईस्ट और वेस्ट जर्मनी अलग अलग है, 2022 में ईस्ट और वेस्ट जर्मनी मिलाकर एक देश बन चुके। 1950 में एक्स यूनियन सोवियत सोशलिस्ट रशिया पूर्व सोवियत संघ होता था, जो आज टुकड़े टुकड़े बिखर कर 21 नए देशों में बन चुका है, यूरोपियन यूनियन बन चुका है। दुनिया के कई देशों ने इस बीच आजादी हासिल की। बाल्कन खाड़ी के आसपास बसे देशों में बंटवारा हो गया, विखंडन हो गया, बैल्कनाइजेशन हुआ, डिसइंटीग्रेशन हुआ, ईस्ट यूरोप टूट टूट कर बिखर गया। यूगोस्लाविया, बोस्निया हर्जेगोविना, चेकोस्लोवाकिया, चेकोस्लोवाक में बट गया, मॉन्टेनिग्रो आ गया, एक्स यूएसएसआर टूट करके कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स सीआईएस कंट्रीज के रूप में सामने आ गया। 2014-15 में रशिया ने क्राइमिया को यूक्रेन से हड़प लिया। सारी दुनिया में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के तौर तरीके बदल गए। कंप्यूटर एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने क्रांति कर दी। सरकार के कामकाज में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा बढ़ता चला गया। कोविड ने एक नया वर्क कल्चर पैदा किया। जितनी तेजी से डिजिटलाइजेशन, कंप्यूटर, इंटरनेट, ऑनलाइन सर्विसेज, ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन मेडिकल कंसल्टेंसी, जो शायद आने वाले 5-7-10 सालों में धीरे धीरे होता, वो पिछले 2 साल में अचानक से एक साथ हो गया। गवर्नमेंट के सारे डिपार्टमेंट्स ऑनलाइन हो गए, गवर्नमेंट की ज्यादातर सर्विसेज ऑनलाइन हो गई, पढ़ाई लिखाई के तरीके ऑनलाइन हो गए। तो बहुत कुछ इन 50-52 सालों में बदल गया, खासतौर से पिछले 2-3 सालों में कोविड की महामारी के बाद। इसलिए ये जो अलग अलग लोगों ने बताया कि लोक प्रशासन का विकास ऐसे हुआ, उसमें बहुत सारी कमियां हैं, उसमें बहुत सारे दोष हैं, वो ठीक ढंग से लोक प्रशासन के विकास की व्याख्या नहीं करते। और इसलिए जब हम रॉबर्ट टी गोलंबिस्की पर आते हैं, जो अमेरिका में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के बहुत विद्वान माने जाते थे, उन्होंने कहा कि लोक प्रशासन का विकास 4 चरणों में, फेजेस में हुआ है। पहले का नाम उन्होंने दिया एनालिटिक पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेशन, दूसरे स्टेज या फेज का नाम उन्होंने दिया कॉन्क्रीट पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेशन, तीसरे स्टेज का नाम उन्होंने दिया साइंस ऑफ मैनेजमेंट, और चौथे स्टेज का नाम दिया पब्लिक पॉलिसी अप्रोच। ठीक से इसकी भी व्याख्या नहीं की गई, इसमें भी बहुत सारी कमियां देखी गई। फिर कई सारे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के स्कॉलर्स, जानकार, विद्वान, उन्होंने कहा कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का इवोल्यूशन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का विकास ये 5 चरणों में हुआ है, 5 स्टेजेस में हुआ है, जिसमें पहला 1887 टू 1926, दूसरा 1927 टू 1937, तीसरा 1938 टू 1947, चौथा 1948 टू 1970, और पांचवा 1971 से आगे। इसमें कालक्रम तो ठीक बताया है, लेकिन फिर वही समस्या है कि 1970-71 के बाद 2022 में ये जो 50-52 साल हो गए, क्या इसको हम एक ही जैसा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मानेंगे? पहले जो लोक प्रशासन परंपरागत तरीके से होता था, जो सरकारी दफ्तरों में कामकाज का तरीका होता था, जिस तरीके से सरकारी विभाग और मंत्रालय काम करते थे, जिस तरह से देश और दुनिया में गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशंस होते थे, क्या आज भी वैसे ही? कितना कुछ बदल गया है, न सिर्फ दुनिया में बल्कि हमारे देश भारत में भी। तो इस लिहाज से अगर आप देखिए तो ये जो क्लासिफिकेशन किया गया, वर्गीकरण किया गया, ये सही नहीं। तो सही क्या है? सही क्लासिफिकेशन ऑफ इवोल्यूशन, वर्गीकरण उद्विकास का, सही वही है जो मैंने आपको
पिछले लेक्चर में बताया था कि हम आज की तारीख में अगर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के विकास को समझना चाहते हैं तो दो हिस्सों में बांट दें, प्री कोविड और पोस्ट कोविड, कोविड के पहले, कोविड के बाद, और फिर प्री कोविड के 7 स्टेजेस जो मैंने उस दिन आपको दिखाए थे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, और पोस्ट कोविड में फिर मैंने आपको बताया था, उसके बारे में कुछ हमने आपको उस दिन चर्चा की थी। आज विस्तार से बात करें, यहां तक अगर आप समझ गए तो फिर आप कमेंट बॉक्स में लिख दें यस, तो हम लोग आगे लिखना शुरू करें और समझना शुरू करें और डिस्कशन करें नए टॉपिक। इज दैट वेरी क्लियर? नाउ यू कैन राइट। देयर आर मेनी व्यूज अबाउट इवोल्यूशन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। There are many views about evolution of public administration. लोक प्रशासन के उद्विकास के विषय में बहुत सारे दृष्टिकोण हैं। Some of the important views are given by Nicholas Henry and Robert T. Golombiewski. Nicholas Henry and Robert T. Golombiewski. इसमें कुछ महत्वपूर्ण विचार Nicholas Henry और Robert T. Golombiewski ने दिए। According to Nicholas Henry, the development of public administration took place in 5 paradigms. लोक प्रशासन का विकास 5 पैराडाइम्स या आयामों में हुआ। द फर्स्ट पैराडाइम इज पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेटिव डाइकोटमी। पहला आयाम राजनीतिक प्रशासन विभाजन का है। सेकेंड पैराडाइम इज प्रिंसिपल्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। दूसरा आयाम लोक प्रशासन के सिद्धांतों का है। थर्ड पैराडाइम इज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एज पॉलिटिकल साइंस। तीसरा आयाम राजनीति शास्त्र के रूप में लोक प्रशासन का है। फोर्थ पैराडाइम इज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एज एडमिनिस्ट्रेटिव साइंस। राजनीति प्रशासनिक विज्ञान के रूप में लोक प्रशासन का विकास। एंड फिफ्थ पैराडाइम इज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तथा पांचवा आयाम लोक प्रशासन के रूप में लोक प्रशासन का विकास है। इन द पैराडाइम वन Nicholas Henry says, पहले आयाम में Nicholas Henry कहते हैं that emphasis was given upon separation of politics and administration. पहले आयाम में राजनीति और प्रशासन को एक दूसरे से अलग करने पर बल दिया गया। Whereas in second paradigm, जबकि तीसरे आयाम में there was public service movement in the United States of America.
There was public service movement in the United States of America. अमेरिका में लोक सेवा आंदोलन का समय था. अमेरिका में लोक सेवा आंदोलन का समय था. इन अमेरिकन यूनिवर्सिटीज अमेरिका के विश्वविद्यालयों में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज इंट्रोड्यूस्ड एट अ लार्ज स्केल. बड़े पैमाने पर लोक प्रशासन को पढ़ाने की शुरुआत हुई. Hence in this second paradigm, अतः इस दूसरे आयाम में principles, subject matter and content of public administration was developed. अतः दूसरे आयाम में लोक प्रशासन के सिद्धांत और विषय सामग्री तथा पाठ्यक्रम का विकास हुआ. Whereas in the third paradigm, जबकि तीसरे आयाम में there emerged a crisis in public administration. लोक प्रशासन में एक संकट की शुरुआत हुई. In the fourth paradigm, this crisis was deepened. चौथे आयाम में यह संकट और भी घनीभूत हो गया. In the third paradigm, it was said that Public administration stands in danger of its existence. लोक प्रशासन अपने अस्तित्व के संकट के दौर में आ गया है. Public administration, that lusty young giant of a decade ago, may now evaporate as a field of discipline. लोक प्रशासन जो अभी एक दशक पहले विशालकाय दिखाई देता था, अब वह प्रतीत होता है कि वाष्पीकृत हो जाएगा. There was so much of attack on public administration as a discipline that it appeared it will evaporate in the heat and criticism. इस अवधि में लोक प्रशासन पर एक विषय के रूप में इतने आघात और प्रतिघात हुए कि ऐसा मालूम होने लगा कि आलोचना की ऊष्मा में लोक प्रशासन वाष्प बनकर उड़ जाएगा. However, in the fifth paradigm, किंतु पांचवें आयाम में somehow, किसी तरह से Public administration was able to sustain and survive. लोक प्रशासन अपने अस्तित्व को बचाए रखने में सफल रह सका. And then in fifth paradigm, और तब पांचवें आयाम में, public administration
started developing as public administration. Public administration started developing as public administration. लोक प्रशासन के विषय के रूप में विकसित होना शुरू हुआ. However, हालांकि there are many flaws in this explanation of Nicholas Henry. There are many flaws in this explanation of Nicholas Henry. Nicholas Henry की इस व्याख्या में बहुत दोष है. Nicholas Henry की इस व्याख्या में बहुत दोष है. First, पहला, that the chronological sequence is not in order. That the chronological sequence is not in order. इसका ऐतिहासिक कालक्रम सही ढंग से नहीं बताया गया. इसका ऐतिहासिक कालक्रम सही ढंग से नहीं बताया गया. Second, there is overlapping of period with each other. There is overlapping of period with each other. इसमें एक अवधि की दूसरे अवधि से परस्पर अतिव्यापन हो रहा है. इसमें एक अवधि से दूसरे अवधि का परस्पर अतिव्यापन हो रहा है. एंड थर्ड, इट इज नॉट वेरी क्लियर एंड स्पेसिफिक. इट इज नॉट वेरी क्लियर एंड स्पेसिफिक. ये बहुत स्पष्ट और निर्दिष्ट नहीं. रादर इट इज वेरी वेग and not able to be understood clearly and not able to be understood clearly. बल्कि ये बहुत ही अस्पष्ट है और जिसे समझना कठिन काम है. Likewise, इसी प्रकार the explanation of Robert T. Golombewski is also not correct. Robert T. Golombewski ki vyakhya bhi sahi nahi hai. Not only this, itna hi nahi. In the evolution that is explained by these two scholars, jo advikas in do vidwanon ne bataya hai, that comes to an end only in 1970. 1970 tak aate aate samapt ho jata hai. Whereas there have been sea change in the structure and function of public administration in the last more than 50 years. जबकि पिछले 50 वर्षों में लोक प्रशासन में व्यापक परिवर्तन आ चुका है. Hence the most appropriate explanation of its evolution. Can be given as follows. अतः इसके विकास की सबसे युक्तियुक्त व्याख्या निम्नवत दी जा सकती है. Pre-COVID evolution of public administration. COVID पूर्व लोक प्रशासन का उद्विकास एंड पोस्ट कोविड इवोल्यूशन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन तथा कोविड के पश्चात लोक प्रशासन का उद्विकास तथा कोविड के पश्चात लोक प्रशासन का उद्विकास चेंज इन द प्री कोविड पीरियड कोविड पूर्व की अवधि में देयर आर
seven stages of its development. There are seven stages of its development. इसके उद्विकास के सात चरण हैं. इसके उद्विकास के सात चरण हैं. फर्स्ट स्टेज, फर्स्ट स्टेज, प्रथम चरण, द एज ऑफ इंसेप्शन, द एज ऑफ इंसेप्शन, स्थापना का युग. सेकेंड स्टेज, सेकेंड स्टेज, द गोल्डन एज ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, द गोल्डन एज ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन का स्वर्णिम युग. थर्ड स्टेज, थर्ड स्टेज, द एज ऑफ बिगिनिंग ऑफ क्राइसिस, द एज ऑफ बिगिनिंग ऑफ क्राइसिस, संकट के प्रारंभ का युग, संकट के प्रारंभ का युग. फोर्थ स्टेज, फोर्थ स्टेज, द एज ऑफ डीपनिंग ऑफ क्राइसिस, द एज ऑफ डीपनिंग ऑफ क्राइसिस, संकट के घनीभूत होने का युग, संकट के घनीभूत होने का युग. फिफ्थ स्टेज, फिफ्थ स्टेज, पांचवा चरण, द एज ऑफ न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, द एज ऑफ न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, नवीन लोक प्रशासन का युग, नवीन लोक प्रशासन का युग. सिक्स्थ स्टेज, सिक्स्थ स्टेज, छठा चरण, the age of new public management, the age of new public management, nav lok prabandhan ka yug, nav lok prabandhan ka yug, the age of new public management, nav lok prabandhan ka yug. And the seventh stage, and the seventh stage, the age of new horizons in public administration, the age of new horizons in public administration, lok prashasan mein naye kshitij ka yug, लोक प्रशासन में नए क्षितिज का. अब आइए एक एक करके इनको देखते और समझते हैं, और जब ये आप एक एक करके देख और समझ लेंगे तो आपको रॉबर्ट टी गोलंबियुस्की और निकोलस हेनरी भी समझ में आने लगेंगे कि इन्होंने क्या कहा, क्यों कहा, इसलिए कहा, और इनमें क्या क्या कमियां हैं. सो व्हेन वी डिस्कस ऑल दीज स्टेजेस वन बाई वन, यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड फुल वेल what Nicholas Henry and Robert T. Gollumbisky had said and why there is a problem in their explanation. So, pehla charan, isme kya hua? Jaisa ki maine aapko bataya ki pehle charan mein Woodrow Wilson ne ek 26 panne ka nibandh likha. And in that 26 page essay which he entitled as The Study of Administration, he propounded the doctrine of political administrative dichotomy. तो अपने 26 पन्ने के इस निबंध में उन्होंने क्या कहा, राजनीतिक प्रशासन का द्विभाजन, इसका सिद्धांत. इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यह था कि पॉलिटिक्स को एडमिनिस्ट्रेशन से अलग कर देना चाहिए, पॉलिटिक्स को एडमिनिस्ट्रेशन में दखल नहीं करना चाहिए. जब पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन में दखल अंदाजी करता है तो एडमिनिस्ट्रेशन अपना काम ठीक ढंग से नहीं कर पाता है. और फिर उन्होंने ये भी कहा कि पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन को एक दूसरे में दखल इसलिए नहीं देना चाहिए कि दोनों एक दूसरे से अलग हैं भी. क्यों अलग हैं? इसके उन्होंने कारण भी बताए कि पॉलिटिक्स का संबंध लेजिस्लेचर से है, एडमिनिस्ट्रेशन का संबंध एग्जीक्यूटिव से है, लेजिस्लेचर में चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव आते हैं, एग्जीक्यूटिव में सेलेक्टेड ऑफिसर्स आते हैं, और इस तरीके से उन्होंने तमाम बातें बताई. और इस तरह से पहली बार उनके इस 26 पेज के एसे लिखने से लोक प्रशासन एक सब्जेक्ट के रूप में, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एक सब्जेक्ट के रूप में अस्तित्व में, इट केम इनटू एग्जिस्टेंस. एंड दैट इज हाउ द फर्स्ट एज इज द एज ऑफ इंसेप्शन. नाउ यू कैन इन द फर्स्ट स्टेज, इन द फर्स्ट स्टेज, Woodrow Wilson authored a 26-page essay. Woodrow Wilson authored a 26-page essay that laid the foundation of discipline as public administration. That laid the foundation of discipline as public administration.
वुड्रो विल्सन ने एक 26 पन्ने का निबंध लिखा, और इसी से लोक प्रशासन के विषय की आधारशिला पड़ी। वुड्रो विल्सन प्रीस्ट प्रोफेस्ड एंड प्रोपेगेटेड, that public administration must be taught in all the universities and colleges, कि लोक प्रशासन को सभी विद्यालयों और विश्वविद्यालयों में अवश्य पढ़ाया जाना चाहिए, because only then the mass awareness about government will spread. सरकार के विषय में व्यापक जन जागरूकता होगी, कॉमन मैन विल अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, साधारण व्यक्ति लोक प्रशासन की संरचना और कार्यों को समझ सकेगा, People would come to know about the structural functional bottlenecks that are faced by public administration. People would be able to understand about the structural and functional bottlenecks faced by public administration. लोगों को तभी यह समझ में आ सकेगा, कि लोक प्रशासन में क्या संरचनात्मक प्रकार्यात्मक अवरोध होते हैं, What are the problems faced by public administration? लोक प्रशासन के सामने समस्याएं क्या क्या आती हैं? What are the challenges before public administration? लोक प्रशासन के समक्ष चुनौतियां क्या क्या हैं? And that is how researches on public administration will be conducted. और इसी प्रकार से लोक प्रशासन पर शोध किए जाएंगे, With this explanation, effort, endeavor, and enterprise of Woodrow Wilson, public administration was widely supported in the USA as a subject. अतः वुड्रो विल्सन के इस प्रभाव, पुरुषार्थ और प्रयास से लोक प्रशासन को एक विषय के रूप में लोकप्रियता और मान्यता मिली एंड एल डी व्हाइट authored the first book of public administration in 1926. तथा एल डी व्हाइट ने लोक प्रशासन की पहली पाठ्य पुस्तक की रचना की विच वॉज एंटाइटल्ड एज जिसका शीर्षक था इंट्रोडक्शन टू द स्टडी ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जिसका शीर्षक था इंट्रोडक्शन टू द स्टडी ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एंड दस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन केम इन टू एग्जिस्टेंस एज अ सब्जेक्ट अतः लोक प्रशासन एक विषय के रूप में अपने अस्तित्व में आ गया। इन द सेकेंड स्टेज, दूसरे चरण में
principles of public administration represented. Principles of public administration represented. लोक प्रशासन के सिद्धांत सामने रखे गए. Its subject matter and content was developed. Its subject matter and content was developed. इसकी विषय वस्तु और सामग्री का विकास किया गया. इसकी विषय वस्तु और सामग्री का विकास किया गया. The literature of public administration became enriched. The literature of public administration became enriched. लोक प्रशासन का साहित्य बहुत समृद्ध हुआ. लोक प्रशासन का साहित्य बहुत समृद्ध हुआ. All over the United States and other parts of the world, all over the United States and other parts of the world, समूचे अमेरिका और विश्व के अन्य हिस्सों में, समूचे अमेरिका और विश्व के अन्य हिस्सों में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज रिगार्डेड एज अ यूनिवर्सल एंड साइंटिफिक सब्जेक्ट. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज रिगार्डेड एज अ यूनिवर्सल एंड साइंटिफिक सब्जेक्ट. लोक प्रशासन को एक सार्वभौमिक और वैज्ञानिक विषय माना गया. लोक प्रशासन को एक सार्वभौमिक और वैज्ञानिक विषय माना गया. एंड दैट इज व्हाई the second period is called the golden age of public administration. The second period is called the golden age of public administration. और इसीलिए द्वितीय युग को लोक प्रशासन का स्वर्णिम युग कहा जाता है. और इसीलिए द्वितीय युग को लोक प्रशासन का स्वर्णिम युग कहा जाता है. Some of the most important writings of this period related to public administration are some of the most important writings of public administration during this period are लोक प्रशासन से जुड़े इस समय की कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धियां हैं. One, Principles of Public Administration by W.F. Willoughby. Principles of Public Administration by W.F. Willoughby. लोक प्रशासन के सिद्धांत, W.F. Willoughby. Two, General and Industrial Management by Henry Fayol. General and Industrial Management by Henry Fayol. सामान्य और औद्योगिक प्रबंधन Henry Fayol. Third, Principles of Scientific Management by F. W. Taylor. Principles of Scientific Management by F. W. Taylor. वैज्ञानिक प्रबंधन के सिद्धांत, F. W. Taylor. वैज्ञानिक प्रबंधन के सिद्धांत, F. W. Taylor. Principles of Organization. Mooney and Relay. Principles of Organization. Mooney and Relay. संगठन के सिद्धांत, मूने एवं रिले. संगठन के सिद्धांत, मूने एवं रिले. क्रिएटिव एक्सपीरियंसेस मैरी पार्कर फॉलेट. रचनात्मक अनुभव मैरी पार्कर फॉलेट. पेपर्स ऑन द साइंस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन Luther Gulick and Lindahl Urwick. Papers on the Science of Administration. Luther Gulick and Lindahl Urwick. प्रशासनिक विज्ञान पर शोधपत्र. Luther Gulick एवं Lindahl Urwick. Etc. इत्यादि. Thus it can be said that, अतः यह कहा जा सकता है कि, thus it can be said that, अतः यह कहा जा सकता है कि इफ इन द फर्स्ट पीरियड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज लेजिटिमेटली रिकग्नाइज्ड एज अ डिसिप्लिन. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज लेजिटिमेटली रिकग्नाइज्ड एज अ डिसिप्लिन.
अतः कहा जा सकता है कि यदि पहले युग में लोक प्रशासन को एक विषय के रूप में विधिक मान्यता प्राप्त हुई, लोक प्रशासन को एक विषय के रूप में विधिक मान्यता प्राप्त हुई, then in the second stage it was recognized as a universal and scientific subject. तो वहीं दूसरे युग में उसे एक सार्वभौमिक और वैज्ञानिक विषय के रूप में मान्यता प्राप्त हुई, यहां तक तो फर्स्ट और सेकेंड स्टेज आ गया। तो आपने देखा ना फिल्म वगैरह में क्या होता है, जब हीरो और हीरोइन एक दूसरे से मोहब्बत कर रहे हैं, नाच गा रहे हैं, बहुत खुश हैं, सब कुछ बड़ा अच्छा अच्छा उनकी जिंदगी में हो रहा है, तभी अचानक विलेन आ जाता है जो उनकी खुशियों में आग लगा देता है, जो उन्हें जुदा कर देता है, अलग कर देता है, जो हीरो और हीरोइन की तस्वीरें खींच करके लड़की के माता पिता को भेज देता है, घर में बवाल शुरू हो जाता है, जो खुशहाली का माहौल होता है वहां उदासी गम मातम छा जाता है। कुछ ऐसा ही पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के, जहां पहले पीरियड में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को लोगों ने मान लिया कि हाँ ये भी एक सब्जेक्ट है, वहीं दूसरे पीरियड में खुशियां और परवान चढ़ी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में और ग्रोथ हुई, ब्लूमिंग हुई, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का कंटेंट बना, सब्जेक्ट बना, प्रिंसिपल्स बने, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को सारी दुनिया में माना गया कि एक यूनिवर्सल सब्जेक्ट है, साइंटिफिक सब्जेक्ट है, अब तक क्यों नहीं बनाया गया, अब तक क्यों नहीं पढ़ाया गया, इसको तो पहले से ही डेवलप करना चाहिए था, यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में लाना चाहिए था। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में खूब धूमधाम से लोग बातें कर रहे थे, बड़ी तारीफें हो रही थी, बहुत कुछ अच्छा अच्छा चल रहा था, अब तक एक डॉल आ गए, रॉबर्ट डाल। ये वही रॉबर्ट डाल है जिनके बारे में मैंने आपसे तब बातचीत की थी जब आपको बताया था कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन साइंस है आर्ट। मैंने उसमें बताया था कि रॉबर्ट डाल ने थ्री प्रॉब्लम्स ऑफ साइंस इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इसके बारे में कहा कि किसी भी सब्जेक्ट को साइंस कहेंगे तो कुछ कंडीशंस को फुलफिल करना हो, उसमें प्रिंसिपल ऑफ यूनिवर्सैलिटी हो, उसमें प्रिंसिपल ऑफ इम्पर्सनैलिटी हो, उसमें प्रिंसिपल ऑफ प्रेडिक्टेबिलिटी हो, उसमें प्रिंसिपल ऑफ डेमोन्स्ट्रेबिलिटी हो। ये सारी दुनिया में अगर किसी सब्जेक्ट को साइंस कहेंगे, विज्ञान, तो सारी दुनिया में उसके नियम कायदे कानून एक जैसे हो, निर्वैयक्तिक हो, उनका पूर्वानुमान किया जा सकता हो, उनको प्रदर्शित करके दिखाया जा सकता हो। और इस तरह से उन्होंने पहली बार ही रेज्ड अ सीरियस कंसर्न एंड क्वेश्चन अबाउट द साइंटिफिक स्टेटस ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, द यूनिवर्सल स्टेटस ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तो जो कुछ बहुत अच्छा अच्छा चल रहा था और सारी दुनिया लोक प्रशासन को एक वैज्ञानिक और सार्वभौमिक विषय मान रही थी, उस पर रॉबर्ट डाहल ने पहली बार एक सवालिया निशान लगा दिया। रॉबर्ट डाहल ने कहा कि भाई ये विषय है कि नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन इतना तय है कि ये यूनिवर्सल नहीं है, सार्वभौमिक नहीं है, क्योंकि सारी दुनिया में अलग अलग जगह पर अलग अलग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन होता है, और ये साइंटिफिक तो कतई नहीं है, बिल्कुल नहीं है, आई एम श्योर फॉर दैट इट इज नॉट अ साइंटिफिक सब्जेक्ट, ये वैज्ञानिक विषय तो बिल्कुल नहीं। जैसे ही रॉबर्ट डाहल ने कहा तो कुछ ही समय बाद एक बड़े इंटेलेक्चुअल जायंट हुए हैं अमेरिका में, उनका नाम है हर्बर्ट साइमन, जिनका आप आगे थ्योरी ऑफ डिसीजन मेकिंग पढ़ेंगे। इस बार यूपीएससी के सवाल में डिसीजन मेकिंग पर एक सवाल आया है मेन एग्जाम में, मैंने आपको जो क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस शॉर्ट में समरी में, क्योंकि मैं उसका मॉडल आंसर आपको नहीं दिखा रहा था,
मैंने जो आपको पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के मेन एग्जाम सिविल सर्विसेज एग्जाम का पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो पेपर आया था उसमें हर क्वेश्चन को बस कैसे आपको अप्रोच करना है, कैसे आपको लिखना है ये बताया। तो दो दो तीन तीन चार चार महीने एक क्वेश्चन पर हाउ यू वुड राइट अबाउट दी आंसर, तो अप्रोच क्या होना चाहिए, इस पर हमने दो वीडियोज आपको दिए हैं, तो आपने शायद देखा भी होगा। तो उसमें डिसीजन मेकिंग का भी क्वेश्चन था जिस पर आप आगे हर्बर्ट साइमन के बारे में पढ़ें। तो बहुत रिस्पेक्टफुल फिगर हैं हर्बर्ट साइमन, न सिर्फ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में बल्कि साइकोलॉजी में, मैनेजमेंट में और कंप्यूटर साइंस में बड़ा इन्हें मान सम्मान मिला है। हर्बर्ट साइमन ने एक बात कही, उन्होंने कहा कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज नाइदर यूनिवर्सल नॉर साइंटिफिक एंड इट इज नॉट अ सब्जेक्ट एट ऑल एंड द सो कॉल्ड इट्स यूनिवर्सल एंड साइंटिफिक प्रिंसिपल्स आर नथिंग दे आर नथिंग बट मेयरली इडियम्स प्रोवर्ब्स एंड फ्रेजेस दे आर मेयरली इडियम्स प्रोवर्ब्स एंड फ्रेजेस विच हैव बीन अरेंज्ड इन कपलेट्स। तो हर्बर्ट साइमन ने क्या कहा, हर्बर्ट साइमन ने कहा कि साहब देखिए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन न तो कोई विज्ञान है, न तो ये सार्वभौमिक विषय है, ये कोई विषय ही नहीं है, और जो इसके तथाकथित सिद्धांत बताए जा रहे हैं वो कुछ नहीं है, वो तो केवल लोकप्रिय लोकोक्तियां हैं, मुहावरे हैं जिन्हें युग्मों में यानी जोड़ों में कपलेट्स में कपुल बना करके जोड़े में सजा दिया गया। नेशनलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन, सेंट्रलाइजेशन डिसेंट्रलाइजेशन, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये कौन से प्रिंसिपल्स हैं? हमने तो दो अलग अलग वर्ड्स को लेकर के ऑपोजिट वर्ड्स को एक साथ कपुल कर दिया, मिला दिया और कह दिया ये प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो। जैसे एक अच्छा शायर तुकबंदियां करता है तो शाम के बाद दान, दान के बाद राम, राम के बाद नाम, नाम के बाद आम, तो एक लिरिकल फ्लो बन जाता है। ऐसे ही पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में आपने केवल लिरिकल फ्लो बना दिया है, जो पहले से चर्चित इडियम्स प्रोवर्ब्स फ्रेजेस मुहावरे लोकोक्तियां हैं उन्हीं को आपने कह दिया ये प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है। क्या उसमें नया है? केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण, राष्ट्रीयकरण निजीकरण, प्राधिकार दायित्व, इसमें क्या नया है? ये तो हम लोग सदियों से सुनते पढ़ते लिखते बातचीत करते चले आ रहे हैं, इसमें क्या नया है? जब हम किसी सब्जेक्ट को कहते हैं कि ये डिसिप्लिन है, इस पर रिसर्च होनी चाहिए, इस पर केस स्टडीज होनी चाहिए, तो उस सब्जेक्ट का कुछ अपना ओरिजिनल कंटेंट होता है ना, जिससे मिलकर वो सब्जेक्ट बनता है, कुछ कंपोजिशन होता है, प्रिंसिपल्स उसके अपने होते हैं। जब आप कहते हैं कि ये फिजिक्स है तो क्यों कहते हैं कि फिजिक्स है? क्योंकि फिजिक्स का अपना एक सब्जेक्ट है, लिटरेचर है, प्रिंसिपल है, कंटेंट है। जब आप कहते हैं केमिस्ट्री है तो केमिस्ट्री का अपना एक सब्जेक्ट है, मैटर है, कंटेंट है, लॉ है, पॉलिटिकल साइंस है, मैनेजमेंट है, इन सबके अपने अपने कुछ ना कुछ सब्जेक्ट मैटर है, कंटेंट है, प्रिंसिपल्स है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का अपना ओरिजिनल मैटर क्या है, सब्जेक्ट का कंटेंट क्या है, स्क्रिप्ट क्या है, प्रिंसिपल्स क्या है? कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुन बाजोड़ा। आपने कुछ पॉलिटिकल साइंस से ले लिया, कुछ आपने मैनेजमेंट से ले लिया, कुछ आपने लॉ से ले लिया, कुछ आपने फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन से ले लिया, कुछ पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन से ले लिया, और अलग अलग सब्जेक्ट्स को मिला करके आपने एक नया सब्जेक्ट बना लिया और कह दिया था पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तो दरअसल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन तो कोई सब्जेक्ट है ही नहीं, क्योंकि इसका अपना कुछ भी नहीं है, इसमें कुछ भी ओरिजिनलिटी नहीं है, इसमें सब कुछ ये बैग ऑफ बोरोइंग्स है, उधारों का झोला है, इसमें कहीं से कुछ कहीं से कुछ कहीं से कुछ लेकर के एक जगह सजा दिया और कह दिया ये नया विषय हो गया। तो थर्ड स्टेज में जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पर सीरियस क्वेश्चन लगने शुरू हुए
फोर्थ स्टेज में आते आते ऐसा लगने लगा कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो सब्जेक्ट अभी अभी कुछ दिनों पहले शुरू हुआ है अपने खात्मे के कगार पर पहुंच गया। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पर इतने क्रिटिसिज्म हुए, आघात हुए, प्रतिघात हुए, इतनी आलोचना हुई कि निकोलस हेनरी ने कहा कि ऐसा मालूम हुआ कि जैसे पानी को बहुत ऊंचे तापमान पर खौला दिया जाए तो धीरे धीरे भाप बनकर उड़ जाता है, वाष्पीकृत हो जाता है, वेपोराइज हो जाता है। ऐसा ही लगने लगा कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की चारों ओर से इतना ज्यादा क्रिटिसिज्म एंड आइडियोलॉजिकल ऑनस्लॉट, आइडियोलॉजिकल अटैक, दैट पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन विच अपीयर टू बी अ डिसिप्लिन जस्ट फ्यू इयर्स अगो, 10 years अगो, वॉज नाउ गोइंग थ्रू द एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस। लोक प्रशासन विषय के समर्थकों में सन्नाटा छा गया, खामोशी, उनके पास कोई जवाब नहीं था। लोग सहम गए, चुप हो गए, खामोश हो गए। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑब्जर्व द स्टोइक साइलेंस। वो कहते ना कि एहतियातन बुझासा रहता, एहतियातन बुझासा रहता हूं, जलता रहता तो खाक हो जाता। साइलेंस हैज द लाउडेस्ट वॉइस, साइलेंस हैज द लाउडेस्ट साउंड, एंड समटाइम्स साइलेंस इज मोर पावरफुल देन थाउजेंड्स ऑफ वर्ड्स स्पोकन। एंड there are moments in life when you are not able to understand my silence, probably you will not be able to understand and appreciate my and thus public administration turned in the fifth stage, that is the age of new public. So jo log prashasan पहले और दूसरे चरण में लगातार आगे बढ़ रहा था, तीसरे चरण में आते आते उसके वैज्ञानिक आधार पर सवाल उठाए गए, उसकी सार्वभौमिकता पर प्रश्न चिन्ह लगे। चौथे चरण में आते आते ये हो गया कि लोक प्रशासन तो कोई विषय नाम की चीज है ही नहीं, लोक प्रशासन कुछ है ही नहीं, और ऐसा लगा कि लोक प्रशासन जो अभी अभी कुछ दिन पहले जन्मा था अभी अपने घुटनों के बल चलने की कोशिश कर रहा था, अभी तो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पाया था, वो अपने खात्मे के, अपने मौत के कगार पर पहुंच गया। लोक प्रशासन के समर्थकों के सामने इन सवालों का कोई जवाब नहीं सूझ रहा था। चौथे चरण में मालूम हुआ कि लोक प्रशासन अब बस खत्म ही हो जाएगा, लोक प्रशासन के लोग आद्यंत मौन धारण कर लिए, खामोशी, क्योंकि ऐसी वैसी बातों से तो खामोशी ही अच्छी है, या फिर ऐसी बात करो तो खामोशी से अच्छी। और तब पांचवें चरण में लोक प्रशासन उस युग में गया जिसे हम नवीन लोक प्रशासन, आज नहीं कोई शक कोई सवाल, any question, any doubt, कुछ भी जो आप पूछना चाहें।